हेलो एवरीवन, नॉलेज एवरीवेयर में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एसएससी सीएचएसएल 2020 का टायर 2 का रिजल्ट तो आ चुका है। अब अगला स्टेप क्या है? तो अगला स्टेप टाइपिंग है। तो आप लोग में से कई लोग सोच रहे होंगे कि जिन लोग की टाइपिंग अभी कम होगी कि हम कितने दिन में या फिर कितने समय में उस टाइपिंग को मेंटेन कर सकते हैं, 35 प्लस टाइपिंग कैसे ला सकते हैं। देखिए, जिनकी टाइपिंग अभी कमजोर है उनको 50 प्लस टाइपिंग लानी है तो वो पॉसिबल नहीं है, पर हाँ 35 प्लस टाइपिंग आप एक महीने में जरूर पा सकते हैं। अब ये कैसे करना है उसके पहले हम देखते हैं कि मेरी टाइपिंग स्पीड कितनी थी। मैंने जो एसएससी सीएचएसएल 2019 दिया है उसमें मैंने क्या स्पीड अचीव की थी, या फिर देखिए मैंने भी बहुत प्रैक्टिस नहीं की थी। इतना मैंने कर लिया था कि एसएससी सीएचएसएल 2019 के जो टाइपिंग टेस्ट है उसको मैं बीट कर पाऊं। मेरी स्पीड बहुत ज्यादा नहीं है, आप जो यूट्यूब पे देखते हो कि बहुत तेज से दिखते हो, उतना मेरी नहीं है। पर हाँ मैंने इतनी मेंटेन कर ली थी कि मेरी वो क्वालिफाई हो गया। और बहुत कठिन नहीं होती है टाइपिंग, एक तो अब पेपर बेस्ड नहीं होती है, अब ऑनलाइन ही टाइपिंग होती है, तो कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा वो इजी ही पड़ता है, बस आपको लाइनिंग देखनी पड़ती है कि जो आप लाइन लिख रहे हो मिस्टेक्स कम करो। और मतलब हो जाता है अगर आप एक महीना लगातार डेली 3 से 4 घंटा आप टाइपिंग प्रैक्टिस करते हो, थोड़ी सी मेहनत तो है, पर अगर आप करते हो तो वो हो जाती है। तो चलिए आज हम लोग ये देखते हैं कि मेरी टाइपिंग स्पीड कितनी है। तो आगे बढ़ते हैं वीडियो में। तो दोस्तों, टाइपिंग हमें करनी कैसे? तो देखिए, इस कीबोर्ड से कभी भी टाइपिंग मत करिएगा। टाइपिंग करने के लिए हमेशा ये कीबोर्ड इस्तेमाल करिए। आप ऐसा एक कीबोर्ड लेते आइए, ज्यादा महंगा नहीं पड़ता है। यहाँ मुझे ये 400-300 का मिल गया था। इस टाइप का जो हार्ड की वाला हो ऐसा आप ले लीजिए। मेनली ऐसे ही यही कीबोर्ड आपको वहां मिलता है कंपनी में, देख लीजिए यही कंपनी का आपको कीबोर्ड, या फिर आपको HCL का कीबोर्ड मिल जाता है वहां पे। तो अब हम देखते हैं कि अगर हमें अपनी स्पीड नापनी हो तो हम कैसे स्पीड नापेंगे। तो आइए, मतलब हम एक आपको वेबसाइट बताते हैं। अगर आपको प्रैक्टिस करनी हो तो प्रैक्टिस करने के लिए वो वेबसाइट सबसे बेस्ट है। तो आइए उस पर अब बढ़ते हैं आगे। तो वेबसाइट का नाम है, आप गूगल पे जाइए और TYPING फिर स्पेस दीजिएगा टेस्ट करके, इस पे क्लिक, टाइपिंग टेस्ट लिख के इस पे क्लिक कर दीजिए। तो देखिए पहला खुला है यहाँ पे www.typingtest.com, ये खुलेगा आपके सामने, उस पे क्लिक कर दीजिए। तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो इसमें क्या है, 1 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट, 5 मिनट और 10 मिनट की टाइपिंग आप करना चाहें तो कर सकते हैं। तो एसएससी सीएचएसएल में 10 मिनट की टाइपिंग मांगता है। तो 10 मिनट की टाइपिंग अगर आपको करनी है तो बेस्ट है 10 मिनट का ही करिए। और यहाँ पे बोला है मीडियम, इजी, हार्ड, तो हम मीडियम की बात करते हैं क्योंकि मीडियम टाइप है। वैसे तो इजी टाइप आता है पर मीडियम टाइप आपको मिल जाता है। तो चलिए आइए टेस्ट करते हैं कि मेरी स्पीड कितनी बनती है, और उसके बाद हम बात करेंगे कि आपको कैसे, मैं मतलब लिखते लिखते ये बात कर लूंगा कि आपको कैसे करना है। तो देखिए, अगर आपको टाइपिंग करना है तो ये जो सॉफ्टवेयर है ये बेस्ट है, इसको प्रो पे कर लीजिए क्योंकि इस टाइप का इंटरफेस आपके एग्जाम में नहीं आता है, इस टाइप का आता है। इस टाइप का इंटरफेस आपके एग्जाम में आता है। तो चलिए शुरू करते हैं टाइपिंग अभी की।
तो जैसे आप देख सकते हैं कि मैं बहुत दिन बाद टाइपिंग किया, ऊपर से बहुत गर्मी है, साथ में ये स्टैंड संभालना पड़ रहा है। तो मेरे 36 वर्ड पर मिनट है, नेट स्पीड 36 है, एरर 0 है। मतलब अगर आप इतना भी कर ले जाते हो, अभी तो बहुत दिन बाद है, अगर मैं दूसरी बार दूंगा शायद से ज़्यादा ही पा जाऊंगा। तो इस पे आप मत जाइएगा, जो भी ये है। पर आप ये देखिए मेरी कुछ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे 36 बने हैं। और आप लोग मेरे वेबसाइट पे जाके आप मेरा स्कोर देखना चाहें तो देख सकते हैं। मेरे स्कोर में मैंने जो टाइपिंग की थी उसमें मेरा सिर्फ 0.01% मेरा एरर था। मेरा बहुत एरर नहीं था उसमें, और काफ़ी सही मैंने कर रखा था। तो आप देख सकते हैं कि मैंने एरर बिल्कुल नहीं किया। एक्यूरेसी मेरा 100% है, 36 मेरा वर्ड पर मिनट है, और नेट स्पीड में 36 दिखा रही है। तो यही मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आप थोड़ा मेहनत करें, डेली 3 घंटा इस वेबसाइट पे करें, बेस्ट है। आपको देखिए यहाँ आप देख सकते हैं कि मैं इसको थोड़ा नीचे लेके आऊं तो आप मेरा ये बाकी स्कोर्स हैं। इजी पे मेरे 41, मीडियम पे फिर हार्ड पे 40, बेंचमार्क इवन अलग दे रखे हैं, स्टोरी टेलिंग। अब इस तरह के कई सारे इस पे हैं। आप को मैं दिखाता हूँ। इससे बैक आएंगे आप यहाँ पे, थोड़ा सा और बैक आ जाइए जहाँ से हमने स्टार्ट किया था। सॉरी, इतना ही बैक नहीं, यहाँ पे। तो यहाँ पे आप बहुत सारा टेस्ट आप पा सकते हैं, अपने आप को ट्रेनिंग दे सकते हैं 1 मिनट से लेके। ये देखिए प्रोफेशनल है, स्टोरी टाइपिंग है। स्टोरी टाइपिंग करेंगे तो आपको बहुत सारी स्टोरीज मिल जाएंगी। तो ये सब स्टोरीज मिल जाएंगी। तो इससे अगर आप चाहें, इस वेबसाइट से, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो इस वेबसाइट से आप चाहें तो आप टाइपिंग कर सकते हैं और सीख भी सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। आई होप सो आपको मेरा ये एफर्ट अच्छा लगा होगा। मैंने एकदम पंखा बंद करके बनाया है, ऊपर से टाइपिंग करते समय ये स्टैंड संभालना पड़ा मुझे। पर आप लोग को बताना जरूरी था कि अगर आप लोग टाइपिंग की प्रैक्टिस कर रहे हो तो आप लोग कैसे कर सको। जिन बच्चों का अभी स्पीड 10 या 12 या 20 आ रहा है, वो 35 प्लस कैसे पहुंच सकते हैं। तो बस इतना याद रखिएगा कि ये जो कीबोर्ड है आपका, यही कीबोर्ड आप लीजिएगा। एक सेकंड में जरा जूम आउट कर दूं। ये जो कीबोर्ड है आपका, आप यही कीबोर्ड लीजिएगा। और इतना याद रखिएगा, ये जो जे है, ये जे, के, यल और ये स्कॉलन, यहाँ पे एफ पे एक उंगली, फिर डी, एस, ए, ये रखे। पहले आप प्रैक्टिस करिएगा इसी उंगली को, ये उंगली यहां से ना हटे, और ऐसे प्रैक्टिस करिएगा। खैर, अगर आप चाहेंगे तो मैं इस पे भी एक ट्यूटोरियल बना दूंगा। बाकी थैंक यू फॉर सो मच आज के लिए, एंड थैंक यू सो मच आज के लिए। और कोई भी बात हो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। बाकी जय श्री महादेव।